नमस्कार मु डॉक्टर निर्लिप्ता आपण को होमियो हार्मोनी के स्वागत करुच्ची। आज एक वेल नोन होमियोपैथी मेडिसिन रस्टक्स विषय आज जाना। रस्टक्स कोल्ड कफ एंड फीवर सिम्पटम विषय जाना। रस्टक्स जदि आप वर्षा ओदा है आपणकर वायलेंट स्नीजिंग हो नाकरू कंचा पानी बाहर सहित नाक बंद हो जाऊँगी नस्ट्रिल्स दुईटी बहुत दरज अच्छी किछि दिन गला परे नाकरू थिक येलो डिस्चार्ज रोचे एवं ता सहित जदि कफ हो कफ माने ड्राए टीचिंग क्लियरिंग कफ रहिबो आ कफ टी केतबेले हबो ना मेनली आपनकर फीवर चिल स्टेज रे बिफोर चिल किंबा ड्यूरिंग चिल रे कफ होतिबो ता सहित ब्लडी टेस्ट थिबो माउथ रे कफ रे आउ जदि फीवर होतिबो ताहले फीवर रे देह हाथ बहुत दरज बिंधा होतिबो एवं पेशेंट बहुत रेस्टलेस थिबो गोटे जगह रे केबे भी रहु नथिबो से कंडीशन ने हमें रस्टक्स यूज कर पारे।